आज हम आप सभी को ऐसे मंदिर के पास लेके जाएंगे जो बहुत ही सुंदर है और बहुत कम लोग भारत में इस मंदिर के बारे में जानते हैं नॉर्मली जब हम बीजापुर की बात करते हैं तो गोल गुंबद जो कि एक बहुत ही हीशान बिल्डिंग है और जिसे बहमनी सल्टनेट ने बनवाया था वही दिमाग में आती है लेकिन बहुत कम लोग जानते हैं कि बीजापुर भी एक समय में कल्याणी चालुक्यास की एक इम्पोर्टेंट जगह रहा था और यहाँ पर काफी प्राचीन मंदिर बचे थे यह जो मंदिर है लकीली पब्लिक की व्यू से दूर रहा है और इसकी अप्रोचेस ठीक नहीं है इसीलिए यह शायद बच पाया इस मंदिर की बाहरी दीवारों को हम दिखा रहे हैं देखने में कितनी सुंदर प्राचीन दीवारें हैं यह जो आपके सामने दृश्य है यह दृश्य चटर्खी नाम का एक गाँव है जो कि सिंदगी नाम की तालुका और बीजापुर जिले में स्थित है यहाँ पर हम बहुत ही सुंदर बनी हुई सुर सुंदरिया या अप्सराओं की मूर्ति देखते हैं इस तरह की मूर्तियाँ भारत में मंदिरों की दीवारों पर इतने बड़े आकार में कहीं पर भी नहीं आपको मिलेंगी इन सुर सुंदरियों को उनके शरीर को उनके आभूषणों को बहुत ही सुंदर तरह से दर्शाया गया है यह मंदिर दत्तात्रेय मंदिर के नाम से जाना जाता है और चटरकी नाम का एक गांव है जो कि सिंदगी नाम की तालुका जो कि बीजापुर जिले पर स्थित है इस मंदिर के विषय में पब्लिक डोमेन में बहुत कम जानकारी है यह जो हम मंदिर की बाहरी दीवारें देख रहे हैं उनमें विभिन्न वेशभूषा में अलग अलग तरह की स्त्रियां, देवी देवता और नृत्य किया जगह कोई भी पिलर छोड़ा नहीं गया है जिसमें इन आकृतियों को नहीं बनाया गया ये सारे जो पिलर्स हैं, ये फॉल्स पिलर्स हैं जिन्हें हम पिलास्टर्स भी कह सकते हैं और हर प्लास्टर पर सौ से अधिक बहुत ही सुंदर अलंकरण किए हुए ये आकृतियां हमें मिली अनफॉर्चुनेटली भारत में अगर हम अच्छी शिल्पकारी की बात करें इस तरह की शिल्पकारी मुख्यतः लोग खजुराहो मंदिर जो कि मध्य प्रदेश में है उसके बारे में जानते हैं लेकिन यह जो मंदिर है चटर्की में जो कि बीजापुर के पास में है इसके विषय में लोग बहुत कम जानते हैं यहाँ पर दो मंदिर हैं और दोनों के दोनों जो मंदिर हैं उनके शिखर टूट गए हैं पुराने समय में जो शिखर होते थे वो प्राय ईंट के बने होते थे और मंदिर का जो मेन भाग है वह पत्थर का बना होता इस मंदिर को बहुत कम लोग जानते हैं और बहुत कम लोग यहाँ पर आते हैं उसका मुख्य कारण है की पब्लिक डोमेन में न तो इसकी जानकारी है और न ही कहीं पर रोड पर चिन्ह है यहाँ पर इनके बारे में कुछ जानकारी दी गई कर्नाटक में अधिकतर रहने वाले लोग इवन बीजापुर के जो लोग हैं उन्होंने कभी भी इस मंदिर के बारे में नहीं सुना है जैसा हम पहले भी बता चुके हैं हमारी हमेशा ये कोशिश रही है कि भारत के जो प्राचीन मंदिर हैं और उनकी सुंदरता को उनकी शिल्पकारी को उनकी नक्काशी को और वहाँ पे जो शिलालेख है उनको भारत के और इस संसार के अधिक से अधिक लोगों तक पहुँचाया जाए ताकि वे हमारी प्राचीन विरासत को देख सके और उस पर गर्व कर यहाँ पर अलग अलग तरह की सुर सुंदरिया मिलेंगी उनमें से कुछ हैं दर्पणी जिनके हाथ में एक दर्पण या मिरर है तोरणी जो एक दरवाजे के पास झुक करके खड़ी हैं दलमालिका जिनके हाथ में एक पेड़ की शाखा पकड़ रखी है पद्मगंधा जिनके शरीर में कमल की महक होती है केतकी भरणी जिनके हाथ में केतकी नाम का फूल होता है चमारी वह जिनके हाथ में एक मक्खी या मच्छर हटाने का एक वस्तु रहती है ऋतिकी शुभ सारिका शुक सारिका वो है जो एक तोते से खेलने वाला बनाया गया है नुपुर पादिका जो एक अपना पायल को बांध रही हैं, प्रदाला जो एक ढोलक को बजा रही हैं, अलग से कन्या एक स्त्री जो कुछ नहीं कर रही है शुभ गामिनी एक ऐसी सुर सुंदरी जो अपने पैर में से काटा उठा रही है यहाँ की जो सुर सुंदरिया है उनका जो सबसे अलग जो चीज है इनके जो लंबाई और चौड़ाई है बिल्कुल मनुष्य के एग्जैक्ट हाइट की बनाई गई है कोई भी जो स्त्री है वह साढ़े पांच या छह फुट से छोटी नहीं बनाई गई है धार्मिक स्थलों में सुर सुंदरियों की उपस्थिति की कई तरह से व्याख्या की जाती है एक आध्यात्मिक व्याख्या यह है कि वे शक्ति का प्रतिनिधित्व करते हैं और उन्हें शुभ और सशक्त दोनों के रूप में माना जा सकता है एक व्याख्या यह है कि वे राजा की समृद्धि का प्रतिनिधित्व करते हैं जिसने मंदिर की स्थापना करी थी यह जो अंदर का दृश्य है यहाँ पर भी हमें बहुत ही सुंदर पिलर्स बने हुए मिले यह जो इस मंदिर का नाम है दत्तात्रेय मंदिर और पुराने समय में शायद यह नाम नहीं रहा होगा यहाँ पर हमें एक गर्भगृह में शिवलिंग मिलेंगे यह जो सामने का नजारा है ये इनर मंडप का है जो ओपन मंडप है और इसमें तीन तरफ से दरवाजे हैं बट बड़ कुछ बड़े मैसिव पिलर्स हैं जिनका स्क्वायर सेक्शन है और लेथ पिलर्स का भाव इनमें नहीं आता है ऐसा मानना है कि इस मंदिर का निर्माण वेस्टर्न चालुक्यास के समय में हुआ था और यहाँ पर एक अभिलेख भी मिला है मंदिर के एंट्रेंस में कुछ गंगा और यमुना की तस्वीरें मिलती हैं और कुछ नायिका और कुछ गड़ास भी मिलते हैं अंदर रोशनी बहुत कम थी बड़ी मुश्किल से हम यह वीडियोग्राफी कर पाए हैं किसी तरह से मोबाइल की लाइट को अंदर डालकर हमने कोशिश करी है गर्भगृह में शिवलिंग के दर्शन करने की यह नजारा है शिवलिंग का बहुत ही सुंदर प्राचीन शिवलिंग देखने में लगता है और जब हम गर्भगृह के पास में गए तो गर्भगृह का ताला लगा हुआ था वहां पर एक लोहे का दरवाजा था और वहाँ ताला लगा था और गर्भगृह में अंदर देख पाना मुश्किल था और वही बाहर भी अंतराल की तरफ भी एक और शिवलिंग थे यह उनका नजारा है और यहीं पास में एक बहुत ही पुरानी भग्न गणेश जी की भी मूर्ति मिली देखने में ऐसा लगता है कि इस मूर्ति को बाद में कहीं बाहर से लाया गया होगा और इस तरह की और भी हमें दूसरी मूर्तियां मिली यहाँ हम गणेश जी को देख सकते हैं मेरा ऐसा मानना है कि यह ओरिजिनली इस मंदिर की मूर्ति नहीं थी यहाँ की दीवारें जो है अंतराल की काफी अच्छी तरह से सुसज्जित थी यहाँ पर सप्त मातृकाओं को हम देख सकते हैं और हर सप्त मातृका के नीचे उनका वाहन बनाया गया है रोशनी कम होने के कारण भूख अंधेरा होने के कारण यह जो वीडियोग्राफी है वह इतनी क्लियर नहीं होगी फिर भी अगर आप नीचे देखेंगे तो आपको अलग अलग तरह के सप्त मातृकाओं के वाहन नजर आएंगे आप खुद देख सकते हैं इसका अलंकरण बहुत ही सुंदर है और बहुत ही अलग तरीके का है और यह जो है एक दूसरी गणेश जी की मूर्ति है और लोगों ने बताया कि बहुत ही प्राचीन मूर्ति है लेकिन यहाँ पर इस नीच में यह आउट ऑफ द प्लेस लग रही थी इस मंदिर के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं ये ऐसा प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट है लेकिन इसके पास आने जाने का रास्ता बहुत ही खराब था और आसपास के यहाँ पर हमें एक भी व्यक्ति आता हुआ नहीं मिला मेरा ऐसा मानना है कि यह जो साइट है यह बहुत ही यूनिक टेंपल है और समय के साथ इसे अगर डेवलप किया जाए तो यहाँ के जो लोग हैं उनको इकोनॉमिकली भी फायदा होगा और जरूरत है इस तरह के मंदिरों को हमारे सिटीजन्स के बीच में लाने की और जब वो यहाँ पर आएंगे तो इसका देखभाल भी होगा इसकी मेंटेनेंस होगी और यहाँ के लोगों को थोड़ा रोजगार भी मिलेगा यह एक छोटा सा वीडियो हमने बनाया था और हम चाहते हैं कि अधिक से अधिक लोग इस मंदिर के बारे में जानें। जब हम यहाँ पर आए थे तो हमें इस मंदिर के विषय में कुछ नहीं पता था रास्ता बहुत मुश्किल था गूगल अर्थ भी काम नहीं कर रहा था फिर भी किसी तरह कोशिश करी कि हम यहाँ पर इसे दिखना चाहते थे समझना चाहते थे बड़ी मुश्किल से हम यहाँ आ पाए इवन यहाँ के जो आस के जो लोग थे वह भी इस मंदिर के विषय में ज़्यादा नहीं जानते थे तो न तो पब्लिक डोमेन में इसके विषय में कुछ जानकारी है ना ही जो इसके रखवाले हैं जो एजेंसी इसका रखवाले हैं उन्होंने भी अधिक शायद इंटरेस्ट नहीं लिया है इसलिए इसकी स्थिति इतनी खराब है इस वीडियो को आपने देखा अगर आपको अच्छा लगा हो और आप चाहते हैं कि यह वीडियो और इस मंदिर के विषय में अधिक से अधिक लोग जानें तो हमारी आपसे गुजारिश रहेगी कि आप इसे अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाएंगे तो हमें बहुत